गोविंदा जी प्लीज पिकअप द कॉल। गोविंदा जी आप कहाँ पर हैं? आपका मोबाइल में फोन आया है, कृपया करके अपना फोन को रिसीव कीजिए। गोविंदा जी आपको कोई चाहने वाले याद किए हैं? गोविंदा जी कृपया करके थोड़ा सा ही टाइम निकाल के अपना फोन को रिसीव कीजिए। गोविंदा जी आपको कोई दिल से याद किया है, कृपया करके थोड़ा सा ही टाइम निकाल के अपना फोन को रिसीव कीजिए, अन्यथा आपको कॉल कर जाएगा। गोविंदा जी कृपया करके अपना फोन को रिसीव कीजिए। गोविंदा जी प्लीज पिकअप द कॉल।